सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, बगल में बेल आइकन को दबाइए हमारे नए वीडियो पाने के लिए। आप सब ब्यूटी प्रोडक्ट रिव्यू में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं अनबॉक्सिंग करने जा रही हूँ एंड रिव्यू भी करने जा रही हूँ। ये मैंने फ्लिपकार्ट से परचेज़ किया है। अभी मुझे नहीं पता इसके अंदर क्या है, क्योंकि मैंने एक साथ काफ़ी चीज़ें परचेज़ की हैं। तो चलिए हम इसकी अन कर रहे हैं। तो इसको हम खोल लेते हैं। ये बिल वाला पेपर है, यहाँ से हम ओपन कर देंगे। टिप हम लोग ओपन कर लेंगे। यहाँ पे इसके इधर से भी खोल देंगे। आप देख सकते हैं ये हुडा ब्यूटी लिपस्टिक है। यहाँ पे ये मैंने 4 लिपस्टिक परचेज़ की है 200 में। आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये लिक्विड मैट लिपस्टिक है। ये मिनी लिपस्टिक है। हम लोग जो लिपस्टिक लेते हैं वो स्टिक वो थोड़ी बड़ी होती है, इतनी उसका लेंथ होता है। ये यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है लिक्विड मैट मिनीज, मतलब ये छोटे वाले लिपस्टिक हैं। अगर मैं बात करूँ तो बड़े साइज़ की, तो यहाँ पे आप ये देख सकते हैं ये बड़ा साइज है लिपस्टिक का। ये इसका आधा है, मिनी लिपस्टिक है, यानी जो इसका कवर है उसका नहीं, मतलब उसके नीचे ही जो लिपस्टिक है बस उतनी ही ये लिपस्टिक है। ये मुझे 200 रुपये का 4 कलर मिला है। तो अब मैं इसे ओपन करके आपको दिखाती हूँ। तो इसको यहाँ से ओपन ऐसे कर लेंगे। एक साथ चारों कैरी करना थोड़ा आसान हो जाता है, ऐसे रखने में बॉक्स में लिपस्टिक इधर उधर खोजना नहीं पड़ता है। तो आप देख सकते हैं ये 4 कलर हैं। ये देखिए ये 4 कलर। तो मैं इसका कलर दिखा देती हूँ आपको कौन कौन सा है। पहला हम इसको उठाते हैं। इसमें कोई शेड नहीं है, कोई शेड का नंबर नहीं है, बस आप कलर देख सकते हैं। बाकी लिपस्टिक पे शेड कलर नंबर वाइज भी आते हैं, बट इस पे ऐसा कुछ भी नहीं है। तो मैं यहाँ पे आपको हाथ पे ही दिखा रही हूँ। ये देखिए पूरा प्रॉपर मैरून कलर है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मैरून कलर है। एंड सेकेंड अगर हम बात करें तो ये ऊपर से ही पता चल रहा है ये पिंक कलर का है। ये देखिए पूरा पिंक कलर का है। और तीसरे नंबर की बात अगर की जाए तो इसे मैं देखती हूँ, ये रेड मैरून है। ये देखते हैं आप पूरा डार्क मैरून कलर है, इसमें रेड मिक्स है, तो रेड मिक्स वाला मैरून है। अगर 4 वाले की बात की जाए तो इसका कलर हम देख लेते हैं। ये थोड़ा हल्का बैगनी कलर में आ रहा है, बट इसका भी शेड मैरून में ही जा रहा है, कुछ ज़्यादा डिफरेंट नहीं है। इससे ज़्यादा डिफरेंट नहीं है। ये कहा जाए तो दोनों सेम कलर आएंगे। आप देख सकते हैं मुझे ये कलर बहुत ही प्यारा लग रहा है, पिंक कलर का। तो आप ये चारों 200 का फ्लिपकार्ट से परचेज़ कर सकते हैं। मुझे देखने में काफ़ी अच्छा लगा। ये ज़रूरी नहीं है कि ये हर बार लिपस्टिक आपका बड़ा साइज़ का ही हो। थोड़ा बड़ा लिपस्टिक कैरी करने में ज़्यादा थोड़ा प्रॉब्लम होता है छोटे छोटे पर्स में। अगर आप छोटा पर्स कैरी कर रहे हैं इनकेस कहीं 1-2 घंटे के लिए या लॉन्ग टाइम के लिए छोटा पर्स कैरी कर रहे हैं, तो उसमें छोटे छोटे लिपस्टिक बहुत ही आराम से आपके बैग में स्टोर हो जाएंगे। और अगर आप इसके पैक के साथ ही अगर स्टोर करते हैं तो काफ़ी अच्छे से आप अपने मिनी पर्स में मिनी लिपस्टिक कैरी कर सकते हैं। तो अगर मैं बात करूं इसके प्राइस की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी प्राइस मेंशन नहीं है, कोई भी प्राइस यहाँ पे मेंशन नहीं है। बट लेकिन ये फ्लिपकार्ट से मुझे 200 का मिला है 4 लिपस्टिक। ये हुडा ब्यूटी का लिपस्टिक है। एंड कुछ भी इसमें क्वांटिटी या बेनिफिट्स या इंग्रेडिएंट्स कुछ भी नहीं है, बट
सिंपल सा है इसका पैक है, इसमें कलर है एंड मिनी लिपस्टिक है। तो मुझे तो काफ़ी प्यारा लगा ये मिनी लिपस्टिक है। लॉन्ग लिपस्टिक तो काफ़ी सारे हैं, बट ये वाला पैक देख के मुझे बहुत ही खुशी हो रही है कि इतने छोटे छोटे भी लिपस्टिक मिलते हैं हुडा के। तो मुझे तो ये प्रोडक्ट बहुत अच्छा लगा। अगर आप लेना चाहें तो फ्लिपकार्ट से इसे ले सकते हैं। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब ना किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मैं जल्दी मिलूंगी अपने नए प्रोडक्ट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।